यहाँ से लेके ये प्लग में भी आई लगे देखो, इस प्लग के झटके मार दी गाड़ी। ये 1537 रुपये का पेस्ट है, इतना सा पेस्ट। तो आज हमारे पास में ये रेनॉल्ट की क्विड, जो कि गाड़ी में प्रॉब्लम ये था कि गाड़ी का इंजन ऑयल कम हो रहा था और गाड़ी की इंजन की तरफ से धुआं निकल रहा था। तो टैबिट ऑयल जो है ना, इसका पीछे से लीकेज था, पीछे साइड से लीकेज था। अभी दिखाते हैं आपको कहाँ से लीकेज। मैं टैबिट करके बोर्ड खोल लिए, बट आपको दिखाना था हमको कि ऑयल कहाँ से लीकेज था। पीछे से लीकेज था, इधर से, यहाँ से लीकेज था पूरा ऑयल। गाड़ी का जब इंजन स्टार्ट होता था, इंजन जब गर्म होता था तो सामने धुआं निकलता था। तो बट इसका ये जो टैबिट कवर है, इसको ब्लेड से काट के निकालना पड़ता है। इसमें पैकिंग नहीं रहती, हमको उसको पैकिंग को जो है ना काट के निकालना पड़ता है। पेस्टिंग ये हमने काट ली है, ये था थोड़ा थोड़ा काट के निकालना पड़ता है हमको। जब जाके ये हमारा काट के हो गया है, जैसा निकल जाता है। अभी एकदम क्लियर दिख रहा है लीकेज कितना था। ये इधर से ऑयल बहुत आ रहा था इंजन का, और इसके प्लग में भी ऑयल आ गया देखो। ये प्लग के सिलेंडर में ऑयल आ गया, प्लग के जो बॉक्स है। मिसफायर भी कर रही थी गाड़ी, मिसफायर भी कर रही थी, झटके मार रही थी गाड़ी। तो ये पेस्ट हम निकालेंगे, पूरा नया पेस्ट ला के टैबिट पर नया ला लिया। तो ये हमारा पुराना टैबिट पर गाड़ी से निकला हुआ, जो कि इधर से पूरा गीला है। इधर से इसकी पैकिंग पूरी लीकेज थी, पेस्टिंग जो है ना पूरी लीकेज थी। तो इसके लिए हमने क्या करें, टैबिट का नया बुला लिया। टैबिट पर इधर से पूरा सूखा है, सिर्फ पीछे से ही गिला था, पीछे साइड से एग्जॉस्ट मिनीफोल्ड की तरफ से गिला था। तो इसके लिए हमने टैबिट पर नया बुला लिया। जेल में ये रहा टैबिट पर, वो ही रहा टैबिट पर रेनॉल्ट का जेल में। ये हम फिट करेंगे नया, इसमें पेस्टिंग भी करेंगे हम। ये 3 प्लग भी जो है गीले हो गए थे, फिर 3 प्लग भी हमने बुला लिए। तीनों प्लग, स्पार्क प्लग और इसका पेस्ट जो है ना रेनॉल्ट का, ये 1537 रुपये का पेस्ट है। इतना सा पेस्ट 1537 रुपये का पेस्ट है। इतनी सा लगा सकते हैं? हाँ नहीं लगा सकते ना, बट ये कंपनी का है इसलिए। अपने पास भी ब्लैक वाला, इसके पहले अपने इंजन बनाए, इसके पहले अपने जितने भी क्विड के इंजन बनाए तो ब्लैक वाला एनाबॉन यूज़ किया, अभी तक लीकेज नहीं हुआ, चल रही गाड़ी। वो लगाने पर रहता है। 3000 years later। तो अब ये फिटिंग के लिए रेडी है। हमारी होगी साफ सफाई है, पैकिंग की दबी फिट होगी, और हमारे स्पार्क प्लग भी निकाल के ये साफ सफाई कर ली हमने। स्पार्क प्लग पुराने वाले और नए वाले स्पार्क प्लग गाड़ी के अंदर निकले हैं चैंपियन है। ये ट्यूब लगा के हमें टैबिट पर फिट कर देंगे, नया वाला टैबिट पर फिट कर देंगे। $2,000 years later। तो ये हमारी क्विड हमने रात में कंप्लीट करके रख दिए थे, और रात में हमने गाड़ी को स्टार्ट नहीं किए थे। तो हमारा ये पेस्टिंग जो है सूख गया है। तो अभी हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। गाड़ी कंप्लीट हो गया पूरा, गाड़ी को भी हम स्टार्ट करेंगे। हमारी गाड़ी कंप्लीट हो गई है, स्टार्ट है गाड़ी अभी। पीछे में पानी मार लिए थे, पूरा क्लीन कर दे। पीछे का नहीं ऑयल लीक करा था, क्लीन कर दे। गाड़ी का ऑयल लीकेज नहीं, हमने ट्रायल भी ले लिया। गाड़ी का इंजन ऑयल टैबिट कवर से कहीं से भी लीकेज नहीं है, और अभी गाड़ी डिलीवरी के लिए रेडी है। ठीक है।